और सभी आए मुझे दुकान पे। देखो यहाँ पे बहुत यहाँ पे तो आज है दोबारा है विलेज टाइप दिन तकरीबन 9:30 को में हो चुका है। हफ्ते से ज़्यादा सभी जा रहे हैं मुझे तो काम पे। अभी चलो भाई चलते हैं मुझे दुकान पे। और सभी आए मुझे दुकान पे। देखो यहाँ पे बहुत यहाँ पे इसके अंदर भी खत्म हो गया है। देखो चूल्हे भी है यहाँ पे अंदर पूरा झाड़ बना हुआ है। अब तो दिखाते हैं अंदर चलते। बस ऐसे बस भी है। तो अब चलते हैं दोबारा से घर। चलो ट्यूशन छोड़ दिया। अब जा रहे हैं वैसे घर। ट्यूशन छोड़ने आए थे अभी जा रहे हैं घर। चलो भाई चलते हैं। अभी तकरीबन 5:30 बजे और 6 बजे